Dear students, a very good morning to all of you. I am Dr. Anup Sharma, Principal, BRCM College of Engineering. On behalf of BRCM Group of Institution, welcome you all. We are very fortunate to have a great personality with us today. It is a matter of immense pleasure for us that Shri Anil ji is present here for sharing his valuable experience with us. Shri Anil Basin, serving as a president in over 10,000 crores super brand and among the fastest growing Indian MNC, that is Havells India Limited. Shri Anil ji joined Havells in 2004, since then setting one goal and achieving it persistently and moving on to another has been more of daily habit than a ritual. Shri Anil Basin ji is recipient of various awards like Amity Leadership Award for Corporate Excellence, Marketing Role Model Award by Top Rankers, Lifetime Achievement Award by Amity University. I sincerely feel that this journey has been achieved only with the strength of building a team of professionals and believing in them. Being a motivational speaker, Shri Anil ji understands that the positivity gives the power to swim upstream and to rewrite on script. In other words, in an environment where competition is high, life is stressful, it is important to trust your team and give them independence to work. Now, I would like to invite Shri Anil Basin ji to deliver his webinar on handling challenging times. Thank you, sir. Anil, sir. Studies from Haryana. So when Vikas approached me, I thought that let me take this opportunity to once again rejoin with our fraternity of Haryana. I passed out Common College Gurgaon, and at that time it was MD University. So I took this opportunity, and fortunately my wife also, she is from Haryana, so she has done MSc from Rohtak. So I thought that the Haryana, if the opportunity is, so let me have this opportunity. Love you all. And happy morning. At present, our lives and lifestyle has changed. Now we have to learn to live with the new style of life. And now I'd like to share my PPT, and then I will speak along with the PPT. In case, because there is any issue of the voice, you can get in touch. You can just interview and tell me about it. Yeah, sure, sir, sure. Is it visible? Yeah, yes, sir. Video. Okay. In this current scenario, let me just take you through the ABCD of life. And if we see the word A stands for attitude. We have learned many times the word attitude, and I read many books out of it. And normally people feel that attitude, if it is a positive attitude, then everything is fine. Here I would like to correct you that positive attitude does not give you any guarantee for success. It is only the positive attitude with proper action increases the probability of success. So we should not get confused with that positive attitude. Meaning of positive attitude actually is flow of thought at any point of time in your mind. That could be positive and could be negative. अभी हम जिस सिचुएशन से गुजर रहे हैं वो थोड़ी सी नेगेटिव सिचुएशन है, क्योंकि हमें कभी पता नहीं था कि इस तरह का एक छोटा कीटाणु भी जो है वो हमारे को इतना तंग कर सकता है. अदरवाइज जो है, अगर आप देखिए कि परमाणु बम हमने बना लिया पर छोटे कीटाणु को हैंडल करने के लिए हमारे को आज भी हमारे में क्षमता नहीं. दूसरा जो एटीट्यूड के साथ में एक वर्ड है वो है अलाइनमेंट का.
देखिए ऑर्गेनाइजेशन में जब आप जाएंगे, अभी आप कॉलेजेस में हैं, कॉलेजेस में पढ़ रहे हैं, उसके बाद में जब आप और को ऑर्गेनाइजेशन में जाना पड़ेगा तो आपको ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से अलाइन करना पड़ेगा। कई बार ही जो कंपनीज में एक्सपीरियंस के लोग आते हैं वो भी इतने सक्सेसफुल नहीं होते, क्योंकि उनको लगता है कि मेरा स्टाइल काम करने का सही है, और उनके काम करने के स्टाइल से काम चलता नहीं है। उनको ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से अलाइन करना पड़ता है। इवन जो लड़की अगर शादी होकर किसी घर में जाती है तो उसको उस घर के हिसाब से अलाइन करना पड़ता है कि जिस घर में उसके जैसे संस्कार हैं या जैसे रीति रिवाज उस घर में चल रहा है, तो उसको अलाइनमेंट उस हिसाब से चलनी पड़ती है। इट इज वेरी डिफिकल्ट फॉर अ गर्ल टू गो एंड अलाइन इन टू अनदर फैमिली, एंड सो इज द केस विद द दोज हु गो एंड ज्वाइन द अदर ऑर्गेनाइजेशन या अपनी प्रोफेशनल कैरियर को शुरू। बी स्टैंड फॉर बिहेवियर, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है पर हम इसको कई बार ध्यान नहीं देते। और बिहेवियर क्या है कि हमारी जो हैबिट्स होती हैं, जो हम हैबिट बना लेती हैं, उसी को डिपिक्ट करता है बिहेवियर। एंड लेट मी टेल यू, पीपल आर हायर्ड फॉर देयर स्किल्स बट दे आर फायर्ड फॉर देयर बिहेवियर। बस 20-25 साल के एक्सपीरियंस के बाद में भी लोग जो ज्वाइन करते हैं ऑर्गेनाइजेशन, उनको कहीं ना कहीं ऑर्गेनाइजेशन छोड़नी पड़ती है क्योंकि उनका बिहेवियर उतना सही नहीं। विकास, एम आई ऑडिबल प्रॉपरली? ऑडिबल सर, ऑडिबल। ओके, देन वी हैव टू सी दैट जो हमारे को जो बिहेवियरल स्किल्स हैं वो अपनी नहीं चाहिए। और बिहेवियरल क्या होता है कि हमारा एक जो हमारे हैबिट का पैटर्न है वो ही कन्वर्ट हो जाता है बिहेवियर में। और दूसरा, आज की डेट में जो हमें बहुत जरूरी चाहिए चीज जो हमारे को चाहिए अलाइन करने के लिए, वो है सेल्फ बिलीफ। देखिए कोरोना ने हमारे को इस दौर पे लाके खड़ा कर दिया कि हमारे को कई बार खुद ही अपने आप को लगता है कि हम जो है वो कैसे करेंगे, कैसे नहीं करेंगे, क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे। तो आई थिंक वो चीजें हमारे को देखनी पड़ेंगी कि हम जो है वो कैसे अपने आप को जो है वो लेके जो है वो लाइफ में जो है इसको करें, हम अपने को जो है करें। तो आई थिंक ये सेल्फ बिलीव आज की सिचुएशन में बहुत इम्पोर्टेंट। विकास, आई एम नॉट एबल टू मूव फॉरवर्ड प्रेजेंटेशन। सर, कैन यू हेल्प मी? आगे या ऑफ कोर्स सर, प्लीज सर। फॉरवर्ड नहीं हो रही वो, एक डैशबोर्ड पे कुछ आया था, मैंने उसको क्रॉस किया है अभी। वो एक नोटिफिकेशन आया था, मैंने मेरे को लगा कोई इधर उधर से आ रहा, मैंने उसको क्रॉस कर दिया। या तो उसको एक्सेप्ट करना है मेरे को। इंटरेस्टेड सर। नाउ चेक सर। अब तो मेरी प्रेजेंटेशन ही नहीं है, मैं शेयर करना होगा आपको प्रेजेंटेशन दोबारा, लगाऊं प्रेजेंटेशन जी? शेयर करना होगा आपको दोबारा। प्रेजेंटेशन ही अच्छा, ठीक है मैं करता हूँ। ठीक है, मैंने कर दिया अभी प्रेजेंटेशन, सर अभी मैं करके देखता हूँ। हाँ ठीक है, थैंक यू थैंक यू थैंक यू विकास फॉर दी हेल्प। थोड़ा कई बार टेक्नोलॉजी भी हमारे को जो है धोखा देना शुरू कर देता है। दिस सी स्टैंड फॉर चेंज, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है लाइफ में, और आज हमारे को उस दौर पे लाके खड़ा कर दिया कि हमारे को चेंज करने की जरूरत है। चेंज वर्ड में मैं थोड़ा सा बाद में आऊंगा, और करेज हमारे पास में होनी चाहिए कि हमें जो है दोबारा से जो है बाउंस बैक करने की आदत होनी चाहिए हमारे में। जो दी वर्ड अल्फाबेट डी स्टैंड फॉर डर, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए हमारे को जो गुरु होते हैं या हमारे जो शिक्षक होते हैं या फैमिली मेंबर्स होते हैं, टुडे फॉर्चुनेटली इज अ मदर डे, और मदर से बड़ा कोई गुरु नहीं होता। वो कितना भी कोई हम कहीं भी बात कर लें पर मदर का जो ज्ञान सबसे ज्यादा होता है, और दूसरा उसमें जो गुरु का होता है। और आज हमारे साथ में दो गुरु अवेलेबल हैं सीनियर लेवल के। देखिए गुरु का मतलब होता है रिमूवर ऑफ डार्कनेस, वो हमारे को डायरेक्शन बताता है कि आपको कहाँ जाना है कहाँ नहीं। देखिए टाइटैनिक जब डूब रही थी तो किसी ने उससे पूछा था कैप्टन से कि हाउ फार इज द लैंड, कैप्टन ने कह दिया कि इट इज 1 माइल। उन्होंने पूछा किस डायरेक्शन में, तो उन्होंने कहा ऑनवर्ड है। तो कहीं ना कहीं वो डायरेक्शन हमारे को इम्पोर्टेंट जरूर है। अगर एक दिल्ली से हवाई जहाज चढ़ता है न्यूयॉर्क के लिए, अगर उसकी डायरेक्शन 1 डिग्री से गलत हो जाती है तो उसका पायलट 1 घंटे में कोर्स करेक्शन कर सकता है।
बट अगर वही 12वें घंटे में अगर वो चेंज करना चाहे तो नहीं हो सकता, फिर वो टोरंटो में जाके वो रहेगा जाके। आई थिंक बहुत जरूरी है डायरेक्शन और डिसिप्लिन बहुत जरूरी है। देखिए जब हम में होते हैं तो हम डिसिप्लिन रहते हैं, कॉलेज में अनफॉर्चुनेटली आने के बाद में इतना ज्यादा हमारे को प्रेशर होता है वो स्कूल का कि हम कहीं ना कहीं ईज आउट करने की कोशिश करते हैं। और मैंने ये देखा है कि इंजीनियरिंग कॉलेजेस और एमबीए कॉलेजेस में वो आपको लिबर्टी मिलती नहीं है, वो बाकी कॉलेजेस में मिलती है जहाँ पर आप नॉर्मल जो ग्रेजुएशन के कोर्स कर रहे होते हैं। तो इन कॉलेजेस में फिर भी आप बाउंड रहते हैं कि आप अपने हिसाब से करके। एंड द अनदर वर्ड इज ई, एंथुजियाज्म एंड एनर्जी। वॉरेन बुफे ने कहा था कि जब मेरे पास में लोग सिलेक्शन के लिए आते हैं, या आनंद महिंद्रा ने भी बोला था कि जब सिलेक्शन के लिए आते हैं तो काफी इंटरव्यू होके जा चुके होते हैं, व्हाट आई सी इन टू अ पर्सन एंड विच इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अ पीपल लाइक यू, दोज हु आर नाउ इन दी कॉलेज एंड वुड बी ग्रेजुएटिंग इन 1 or 2 years और वट एवर टाइम इट इज देयर। एंथुसियाज्म एंड एनर्जी बहुत जरूरी होती है। देखिए इंटरव्यू में जब आप जाते हैं तो 30 सेकेंड में ये इंटरनेशनली प्रूव हो चुका है कि 30 सेकेंड में आपको जज कर लिया जाता है कि आपको रखा जाएगा नहीं रखा जाएगा। और उसमें सबसे ज्यादा ये देखा जाता है कि आप में एंथुसियाज्म है या एनर्जी कितनी है करने के लिए। सही जवाब के ऊपर आपको कभी भी जो है इंटरव्यू में सेलेक्ट नहीं किया जाता। कई बार हमें लगता है कि यार सही जवाब होगा तभी जो है वो आंसर दिया जाएगा। मेरे को याद है एक बारी XLRI के जो अभी डीन है वो बैंगलोर में IIM में थे, तो उन्होंने एक बारी इंटरव्यू में उनसे पूछा गया था क्वेश्चन कि कैन वी आस्क यू वन डिफिकल्ट क्वेश्चन और थ्री इजी क्वेश्चन। तो ही सेड यू कैन आस्क मी वन डिफिकल्ट क्वेश्चन। तो उन्होंने पूछा कि विच केम फर्स्ट द एग और द चिकन, तो उन्होंने कहा चिकन। तो उन्होंने कहा प्रूव हाउ इट वाज है, तो इन्होंने कहा नो नो यू हैव ओनली आस्क फॉर वन डिफिकल्ट क्वेश्चन सो यू कांट आस्क नाउ द क्वेश्चन। तो कई बार क्या होता है कि एक इजी क्वेश्चन शायद स्टूडेंट के लिए डिफिकल्ट हो सकता है और एक डिफिकल्ट क्वेश्चन भी स्टूडेंट के लिए आसान हो सकता है। तो ये जरूरी डिपेंड नहीं करता कि आप आंसर क्या देते हैं, आप उस हैंडल कैसे करते हैं वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो अपनी एनर्जी और एंथुसियाज्म को अगर आप बनाए रखेंगे तो आई थिंक बहुत अच्छा रहेगा वर्ल्ड। देन इज फोकस। फोकस का फुल फॉर्म होता है कोर्स अंटिल सक्सेसफुल, फॉलो वन कोर्स अंटिल सक्सेसफुल। देखिए हम कहीं ना कहीं भटक जाते हैं स्कूल में, जब 8वीं 9वीं 10वीं में होते हैं तो हमें पता नहीं होता क्या करना है। हमारे फ्रेंड से पूछते हैं, पेरेंट्स से पूछते हैं, रिलेशन से पूछते हैं, अपने ब्रदर से पूछते हैं क्या करना है क्या नहीं करता, फिर भी कंफ्यूज होते हैं। बट कहीं ना कहीं हमारे को जो है वो पुश कर दिया जाता है कि आप इंजीनियरिंग करो MBA करो, उस तरह के हमारे को पुश कर दिया जाता है। आप देखिए कि जब हम स्कूल में होते थे तो हमारे पास एक मैग्नीफाइंग ग्लास होता था, मिरर वो लेंस होता था, उससे हम कई बार दूसरे की चमड़ी को जलाया करते थे। वो तभी चलती है अगर वो किरणें आपकी जो है वो सही ढंग से फोकस होती हैं। आप देखिए आप किसी पार्टी में जाते हैं, कहीं जाते हैं, तो आप देखिए आप चार लोगों को ढूंढ रहे होते हैं कि वो चार लोग कहाँ पर हैं। हमारा फोकस उन्हीं चार लोगों पे होता है, बाकी किसी पे होता नहीं। तो आई थिंक हमारे को लाइफ में फॉलो वन कोर्स अंटिल सक्सेसफुल। कुछ लोग थोड़ा सा काम करने के बाद में फिर भटक जाते हैं कि नहीं यार ये मेरा शायद नहीं है, अगर उसी की तरफ आप ध्यान देंगे तभी आप आगे लाइफ में ज्यादा सक्सेसफुल रहेंगे। जी स्टैंड फॉर गोल्स। गोल्स के लिए भी काफी किताबें हैं, काफी वीडियोस आते हैं, शॉर्ट टर्म गोल, मीडियम टर्म गोल, लॉन्ग टर्म गोल। और आई थिंक गोल में आपको ये जरूरी होना चाहिए कि आपका क्या गोल है, कि अगर आप फुटबॉल या हॉकी के फील्ड में अगर गोल पोस्ट नहीं रखेंगे तो गोल होगा क्या, आप गेम क्या खेल रहे हैं। कहीं ना कहीं तो आपको गोल एक रखना पड़ेगा ना, चाहे वो 90 मिनट की गेम है, चाहे वो 45 मिनट की गेम है, चाहे वो 20-20 है, कहीं ना कहीं आपको एक स्कोर तो दिखना पड़ेगा कि आपको करना क्या लाइफ। आई थिंक गोल्स आर वेरी इंपॉर्टेंट। एंड द लास्ट विच आई एम गोइंग टू से इज द हैबिट। उसी पहले मैं जब भी सेमिनार किया करता था तो एटीट्यूड को बहुत ज्यादा फोकस किया करता था कि नहीं आपका पॉजिटिव एटीट्यूड होना चाहिए, पॉजिटिव एटीट्यूड होना चाहिए। और आज भी अगर पॉजिटिव एटीट्यूड की कोई दवाई या गोलियां बिक्री होती तो सबसे ज्यादा कैप्सूल वही बिकते हैं। पॉजिटिव एटीट्यूड से कुछ नहीं होता, क्योंकि मैंने पहले भी कहा है कि पॉजिटिव एटीट्यूड विद प्रॉपर एक्शन ओनली इंक्रीजेज द प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस, इट डज नॉट गारंटी यू फॉर एनी सक्सेस। सबसे ज्यादा आज की डेट में इंपॉर्टेंट है हैबिट। यू सी व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन विनर्स एंड द लूजर्स। विनर्स मेक द हैबिट ऑफ डूइंग द थिंग्स व्हिच लूजर डोंट वांट टू डू, और विनर भी चीज नहीं करना चाहता जो लूजर नहीं करना चाहता, पर उसके बावजूद भी वो करता है। मैं एक छोटा एग्जाम्पल देता हूँ। मॉर्निंग वॉक करने के लिए आपको सुबह उठने के लिए बेड से मुशक्कत करनी पड़ती है,
पर वो विनर करता है जो लोग, और वो 5-10% लोग ही होते हैं। देखिए आज भी मैं जितना दे रहा हूँ इंस्पिरेशनल स्पीच दे रहा हूँ, मोटिवेशनल स्पीच नहीं कहता इसको, इंस्पिरेशनल कहता हूँ, क्योंकि आई कैन मोटिवेट एनीवन, आई कैन ओनली इंस्पायर यू टू मोटिवेट योरसेल्फ। आप घोड़े को पानी तक लेके जा सकते हैं, पिला नहीं सकते, पीना। तो इम्पोर्टेंट वर्ड सर, इसमें सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट है कि आपकी हैबिट्स जो है आपको इम्प्रूव करनी पड़ेंगी, आपको कंटिन्यूसली वो काम करने पड़ेंगे जो आप नहीं करना चाहते, और उसको हैबिट्स को करने के लिए भी आपको कहीं ना कहीं चीजों को प्रॉपर तरीके से करना पड़ेगा। ये भी नहीं कि गंदी आदतें डाल लो, क्योंकि गंदी आदतें, बैड हैबिट्स आर इजी टू कम विद, डिफिकल्ट टू लिव विद, एंड गुड हैबिट्स आर डिफिकल्ट टू कम इजी टू लिव विद। तो आई थिंक इसके लिए आपको हैबिट्स बनाना बहुत जरूरी है इसके लिए। और वो कहते हैं कि बारिश में नहाने के लिए तो आप एक दिन वेट कर सकते हैं, आज भी मौसम बाहर बारिश का बन गया, पर रोज नहाने के लिए आपको कहीं ना कहीं कोई जुगाड़, अपना मेहनत करनी पड़ेगी कि आपको पानी का इंतजाम करना पड़ेगा, सब चीजों का करना पड़ेगा। तो वो चीजें आपको जो लाइफ में कहीं ना कहीं आपको टर्न अराउंड करना पड़ेगा कि आपको क्या करना पड़ेगा। और आज सिचुएशन ऐसी है, वो कहते हैं वक्त के कारवां से आगे हैं, बेरहम आसमां से आगे हैं, है कहां ये तो खुदा ही जाने, लेकिन कल जहां थे उससे आज आगे हैं। बट आज लाइफ ने हमारे को उस मोड़ पे आके खड़ा कर दिया जहां पर हमारे को ये लग रहा है कि हम आगे नहीं है, हम वहीं आके रुक गए कहीं ना कहीं, जो हाँ जहाँ हम थे पहले के पहले। आप देखिए इसमें मैंने जो तस्वीर दिखाई आप डिक फॉसबरी की, डिक फॉसबरी एक हाई जम्पर था जिसने 1968 में हाई जम्प करी थी, 7 फुट 4 1/4 ऑफ एन इंच। ये हाई जम्प है सर, ये कोई पोल वॉल्ट नहीं है। मैंने पिक्चर इसलिए दिखाई है क्योंकि आपको कहीं ना कहीं कुछ बड़ा सोचना पड़ेगा। अब आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं, उसके बाद कुछ लोग एमबीए भी कर रहे हैं, बट दिस इज नॉट द एंड ऑफ इट। ये आपको लाइफ में खाली एम्प्लॉयमेंट दे सकता है, एम्प्लॉयमेंट के बाद की जर्नी आपके अपने हाथ में है कि आप कितना बड़ा सोच सकते हैं, आप कहाँ जा सकते हैं। मैंने एक बार किसी से पूछा था कि भैया ताजमहल कितनी बारी बना था? जब लाइव प्रेजेंटेशन होती है तो हम क्वेश्चन आंसर कर सकते हैं, पर आज नहीं कर सकता मैं आपको आंसर बता देता हूँ। कुछ लोग कहते हैं सर एक बार बना था, तो ताजमहल एक्चुअली 3 बारी बना था। पहले माइंड में कंसीव होनी चाहिए चीज, बाद में उसको बिलीव करना चाहिए, और फिर वो बनता है जाके। एक्चुअली जो है आर्किटेक्ट भी जो है कहीं ना कहीं पहले उसको कंसीव किया जाता है। देखिए जब पिक्चर बनती है तो कहीं ना कहीं पहले एक स्टोरी लिखी जाती है, फिर उसकी स्क्रिप्ट लिखी जाती है, फिर एक्टर आता है उसके सामने। तो कहीं ना कहीं जो थिंक बिग एटीट्यूड है वो आप में होना चाहिए, कि आप में एक बड़ी सोच होनी चाहिए बड़ा काम करने के लिए। और कहीं ना कहीं जिन लोगों ने भी बड़ी की है, उन लोगों ने बहुत छोटी सी शुरुआत से करी है। कुछ लोग आज सोच रहे होंगे कि यार हम तो भिवानी में पढ़े हैं, हरियाणा से पढ़े हैं, IIM अहमदाबाद से पढ़े होते, या बैंगलोर से किया होता है, या कलकत्ता से किया होता, या मैं IIT से किया होता तो मैं शायद अच्छा, ज्यादा अच्छा होता। मैं आपको खुद बताता हूँ, मैंने BSc करी हुई है गवर्नमेंट कॉलेज गुड़गांव से, और उसमें मेरी सेकेंड डिवीजन थी। उसके बाद मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन करी है राजस्थान यूनिवर्सिटी में, उसमें मेरी भी सेकंड डिवीजन थी। मैंने 1 साल का डिप्लोमा किया मार्केटिंग एंड सेल्स मैनेजमेंट का। मैं आपको इसलिए अपनी शेयर स्टोरी सुना रहा हूँ कि आई एम नॉट अ वेरी वेरी ब्रिलियंट स्टूडेंट, पर आप सोच अगर बड़ी रखो तो आप उस मुकाम तक पहुंच सकते हो। एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपको कहीं नहीं लेके जाएगी, वो खाली आपका एक जरिया था। और जिस कॉलेज से आप पढ़े हैं, आप उस कॉलेज के नाम पे ना जाके आप ये देखिए कि आप आज के बाद में क्या ऐसा काम करेंगे कि आपके कॉलेज का नाम आपके नाम से रोशन हो। आप देखिए चाहे जो आज गूगल है या माइक्रोसॉफ्ट है, और जो भी बड़ी कंपनीज हैं, उनके सबके जो स्टूडेंट्स हैं वो इंडिया से हैं, और वो कोई बहुत बड़े इंस्टीट्यूट से नहीं पास हुए, कोई मणिपाल से पास आउट हुआ है, कोई और छोटे इंस्टीट्यूट से पास आउट हुआ है। तो कहीं ना कहीं आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन नहीं कर सकेगी। और मैंने भी सेकेंड डिविजन से पास किया, आज मेरे 40 साल के प्रोफेशनल कैरियर में मेरी अपनी सोच, मेहनत और प्रॉपर एक्शन की वजह से आज मैं पोजिशन पे हूँ। आप कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में आपकी रिकॉग्नाइजेशन तब तक नहीं होती जब तक आप खुद को अपने हिसाब से काम नहीं। तो सोच आप बड़ी रखिए तभी आपको काम होगा। और आज देखिए, आज से पहले जो है डिक फॉसबरी, जब 1968 से पहले हाई जंप की जाती थी सीधी, और घुटना अटकता था। जो लोग फिजिक्स पढ़े हैं उनको पता होता है लॉ ऑफ ग्रेविटी के हिसाब से वो घुटना अटकता है अगर आप उल्टी जंप मारेंगे। देखिए कहीं ना कहीं आपको बड़ा काम करने के लिए उल्टा सोचना पड़ेगा। लोग आपको बेवकूफ कहेंगे, आपके पड़ोसी कहेंगे, आपके घर वाले कहेंगे। जब तक आपको कोई लोग पागल कहना ना शुरू कर दे, तब तक आप ये लेके चलिएगा कि आप उस चीज को जो है
नहीं कर रहे जो कि कोई एक बड़ी काम की कामयाबी की तरफ जाने वाली है। अब देखिए चेंज के ऊपर मैं बोलता हूँ, मोमबत्ती से लेके लालटेन, लालटेन से बल्ब, बल्ब से सीएफएल और एलईडी की तरफ हमने सबने चेंज देखा। और ये चेंज कितने साल में हुआ? करीब करीब 150 साल में चेंज हुआ है। उससे पहले हमारे पूर्वज रहते थे वो कैरोसिन लैम्प से या मोमबत्ती के साथ भी चलते रहते होंगे। आप देखिए डिक फॉस्बरी ने, सॉरी राइट ब्रदर्स ने 1903 में कंसीव किया था हवाई जहाज बनाना। उनके फादर एक साइकिल की दुकान वाले थे, उन्होंने एक साइकिल पे फटा लगाया, उन्होंने देखा एक दिन आंधी आ रही थी जैसे अभी आ रही है, तो वो साइकिल थोड़ी सी उठ गई, तो उनको लगा कि ये उठ सकती है क्योंकि उन्होंने चिड़िया को देखा था, चील को देखा था उड़ते हुए। और अगर आप देखिए उन्होंने हवाई जहाज कब बनाया, 1914 में, 11 साल में जो चीज उन्होंने कंसीव करी थी वो बन गई। तो टाइम लगता है, बहुत कम टाइम लगता है उसको। आप देखिए मैनहट्टन की एक फोटो दिखाता हूँ मैं आपको, 1900 की, इसमें सारी की सारी घोड़ा गाड़ी है, एक कार है खाली। और 1914 में 14 साल के बीच में सारी कारें आ गई थी और वहां पर अभी कोई घोड़ा गाड़ी नहीं थी, एक ही घोड़ा गाड़ी आपको नजर आ रही होगी अगर आ रही होगी इस फोटो में। तो मेरा खाली आपको दिखाने का और ये फोटो दिखाने का तात्पर्य यही है कि आप ये देखिए कि चेंज जो है वो 14 साल में हुआ, पहला चेंज 11 साल में हुआ, बट अभी पिछले 20 सालों में जितने चेंजेस हो चुके हैं या आने वाले 5 साल में जितने चेंजेस होंगे वो बहुत ज्यादा फास्ट चेंजेस होंगे। मैं एक और फोटो दिखाता हूँ आपको, 1960 में यूएस के प्रेसिडेंट ने कहा था कि हमारे को चांद पे जाना है और 1969 में पहला आदमी चांद पे चला गया। मैं आज भी सोचता हूँ कि यार चांद क्या है, हमारे को तो एक बॉल नजर आती है, कितनी दूर है, कितना डिस्टेंस है, कैसे जाएंगे हम लोग। तो जब हवाई जहाज पे बैठते हैं तभी भी हमारे को लगता है कि यार ये उड़ेगा कैसे। मैं इवन कार चलाता हूँ तो मेरे को लगता है यार कार चलेगी कैसे। तो कहीं ना कहीं लोगों ने इन्वेंशन करी है, सोच बड़ी करी है अपने आपको काम करने के लिए। आप देखिए चेंज पे मैंने बोला था डार्विन की थ्योरी है, डार्विन की थ्योरी कहते हैं इट इज नॉट द स्ट्रॉन्गेस्ट ऑफ द स्पीसीज दैट सर्वाइव, नॉट द मोस्ट इंटेलिजेंट स्पीसीज, द स्पीसीज दैट सर्वाइव टुडे आर द स्पीसीज दोज हु आर रिस्पॉन्सिव टू चेंज। आज देखिए लाइफ इज अ क्वेश्चन नो वन कैन आंसर, डेथ इज एन आंसर नो वन कैन क्वेश्चन, सो एंजॉय द क्वेश्चन टिल यू गेट द आंसर। आज कोरोना ने हमारे को लाइफ में इस मुकाम पे खड़ा कर दिया है कि हमारे को ये देखना पड़ेगा कि हमारे को चेंज बहुत जरूरी है। दो अल्फाबेट होते हैं, बी बी स्टैंड फॉर बर्थ एंड डी स्टैंड फॉर डेथ, इन बिटवीन द अल्फाबेट इज सी, सी इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड सी स्टैंड फॉर चेंज। आज चेंज की महत्वता ज्यादा है आज से पहले। अगर चेंज नहीं भी करते हम तो हमारे को लगता है कि ठीक है हम किसी भी तरह से चल रहे हैं, नौकरी चल रही है, कहीं ना कहीं हमारा जो है वो काम चल रहा है। और कहीं ना कहीं चेंज होने के लिए ना हमारे एनवायरनमेंट ही ऐसा है कि हमारे को कहीं ना कहीं वो नेगेटिवली ड्रॉ करता है नीचे की। देखिए हम 14 साल स्कूल में जाते हैं, 6 साल कॉलेज में जाते हैं, 4 साल इंजीनियरिंग के हो गए और 2 साल एमबीए के। इन दौरान में हमारे को ये बोला जाता है कि आपका क्वेश्चन का आंसर येस में होगा या नो में होगा, या आपको रिवाइज करके रिपीट करके मेमोरी को रिकॉल करके आपको बताना। हम लोगों को कहीं पे भी ऑब्जेक्शन हैंडलिंग नहीं सिखाई जाती। आप देखिए जब एग्जेक्शन हैंडलिंग नहीं सिखाई जाती है और प्रोफेशनल कैरियर में हम जाते हैं, वहाँ हमारा मेमोरी रिकॉल का कोई वैल्यू नहीं है अनलेस यू आर इन टू वेरी वेरी स्पेसिफिक जॉब। आज जो आपको, आज के बाद में जो आप पढ़ रहे हैं, ये पढ़ाई की वैल्यू आने वाले प्रोफेशनल कैरियर में 15% से ज़्यादा भी वेटेज नहीं देगी अनलेस यू आर इन अ वेरी वेरी कोडिंग या कोई ऐसे आप स्टडीज या रिसर्च जा रहे हैं जहाँ पे इसकी रोजमर्रा में आपको जरूरत पड़ेगी। अदरवाइज हार्वर्ड स्कूल ने ये बताया है कि जब भी आप एक इंटरव्यू होता है तो 15% ही आपकी थ्योरी काम करती है, 85% आपका एटीट्यूड काम करता है, आपका एंथुजियाज्म काम करता है, आपकी एनर्जी काम करती है, या ये देखा जाता है कि आप उस ऑब्जेक्शन को हैंडलिंग कैसे कर रहे हैं। जरूरी नहीं होता कि आपको हर क्वेश्चन का आंसर आता हो, कई बार जो क्वेश्चन पूछने वाला है उसको भी शायद उसका आंसर नहीं आता हो पर फिर भी वो क्वेश्चन पूछता है। तो आई थिंक आज की डेट में चेंज मैनेजमेंट में बहुत जरूरी है कि हमारे को, और चेंज देखिए होता कब है, व्हेन डज चेंज हैपन, व्हेन यू फाइंड अ प्रॉब्लम वर्थ सॉल्विंग एंड रिकॉग्नाइजिंग द पेन, जब आपको असली दर्द होता है। ये मैं दिखाता हूँ आपको फोटो, ये आपने देखी होगी पहले बस स्टैंड पे कितने कितने लोग जो कैसे कैसे जाया करते। अब जो नैनो कार या उबर और ये गाड़ियां आ गई, ये गाड़ियों की, ये उबर और ओला ने ये दिखा दिया कि आप घर बैठे बैठे भी को मंगा सकते। देखिए
सस्ती आएगी, मोपेड के ऊपर कितने लोग बैठ के जाया करते हैं। पर कार जो है सस्ती नैनो टाटा ने बनाई थी कि भैया हमारे को जो है, और वो कार भी इंडिया में चली नहीं क्योंकि हमारी ईगो प्रॉब्लम है कि जो मिडिल क्लास फैमिलीज वाले हैं वो घर में चाहे गरीब रहें और बाहर अमीर दिखना चाहते हैं, कि वो स्कूटर से बड़ी कार में जाना चाहते हैं, छोटी कार में जाने में उनको इज्जत उनकी लगती है कि नहीं यार ये तो पता लग जाता है कि ये आदमी स्कूटर से कार पे आया है, वो बड़ी गाड़ी दिखाना चाहते हैं आपको कि सीधी सीधी सी मेरे को बड़ी गाड़ी मिल जाए तो कहीं ना कहीं वो चेंज होगी। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से और चेंजेस के मैं एग्जाम्पल दिखाता हूँ आपको, पहले HMV थी, टी सीरीज थी, सोनी थी, सब कुछ अब मोबाइल में आ गया। पहले कुछ होगा कि ये टेलेक्स चलता था, फैक्स चलता था, अब कैम स्कैनर आ गया, सब चीजें जो है धीरे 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 बहुत जल्दी से चेंज होती जा रही हैं। और आने वाले 5 साल क्या बहुत जल्दी इतनी चीजें चेंज हो जाएंगी कि हमारे को पता भी नहीं लगेगा कि क्या होगा। अब आप देखो ये काली पीली टैक्सी चलती थी, अब ओला उबर थी, BMW तो टैक्सी में चलती है आज की डेट में, टैक्सी में और चलती है आज डोंट, की डेट में। और डोंट, मेरी वॉइस इको हो रही है, आई डोंट नो अच्छा ठीक किसी ने। तो आज देखिए, पहले कई लोगों ने देखा होगा गोल टेलीफोन, उसके बाद लाइव चैट, और आज की डेट में फोन पे आप बच्चों से बात कर सकते हैं चाहे वो कहीं पे भी हो। तो आपको अच्छा लगता है कि शाम को माँ बाप को तसल्ली हो जाती है कि भैया बच्चा जो है वो ठीक ठाक है, क्योंकि जब तक चेहरा ना देखे बच्चे का तब तक जो हेलो।